एक कुत्ता अपने गाड़ी के ट्रॉली में हंस को भरकर ले जा रहा था। तभी एक कीचड़ वाला रास्ता आता है। कुत्ता उस कीचड़ से बहुत सारे केकड़े को पकड़ता है और उसे घर ले जाता है। घर जाकर अपने दोस्त को फोन करता है और उसे मसाला लाने को बोलता है। फिर वह प्यारा कुत्ता केकड़ों को तेल में फ्राई करता है और स्वादिष्ट केकड़ा दबजी बनाता है। फिर दोनों दोस्त साथ में बैठकर खूब मजे से खाते हैं और आनंद लेते हैं। दोस्तों, इस चालाक कुत्ते के लिए कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए।